डेट है 1/5/2024 और ये देखो चोपता में बर्फबारी शुरू हो चुकी है। तो देखो भाई किस प्रकार की बर्फबारी, लाइव स्नोफॉल चल रहा है सामने पे। और ये देखो गाड़ियां सब की सब फंसी हुई है, जो भी चल रही है स्नो चेन लगा रखी है। और ये देखो भाई, ये है आज चोपता का नज़ारा। जितने भी बेड हैं यहाँ पर, जो भी बेड लगा रखा था, चेयर लगा रखी थी, सब में ही स्नोफॉल है।